सब्सक्राइब कीजिए एबीट्यूब प्रोडक्शन चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है दोस्तों। आज हम बात करेंगे पीएम नरेंद्र मोदी के बारे में। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डिस्कवरी चैनल के मैन वर्सेस वाइल्ड कार्यक्रम के बियर ग्रिल के साथ भारत के खतरनाक जंगलों और मुसीबतों से भरे जंगलों में सर्वाइव करते हुए दिखाई देंगे। और इस खास एपिसोड का प्रसारण 12 अगस्त को 180 देशों में एक साथ होगा। और दोस्तों, यह बात अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और फ्रेंड्स, इससे पहले अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा भी इस कार्यक्रम का हिस्सा बन चुके हैं। दोस्तों, डिस्कवरी चैनल का यह कार्यक्रम बहुत ही मशहूर है और बियर ग्रिल खतरनाक और मुसीबत भरे जंगलों में साधन जुटाकर सर्वाइव करते हैं और अपने दर्शकों का मनोरंजन करते हैं और खतरनाक और घने जंगलों में सर्वाइव करने के तरीके बताते हैं। An ace adventurer who redefines the rules of survival unites with the leader of the world's largest democracy. Welcome to India. Watch this dynamic duo मैं आपके लिए इसको मेरे पास रखूंगा। on an epic adventure of a lifetime. You are the most important man in India. My job is to keep you alive. Man vs. Wild. Watch Bear Grylls and Prime Minister Modi. Premieres 12th August, Monday night at 9. Exclusively on Discovery and the Discovery Network. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें।